उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे: इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन का वर्णन करना, प्रकाश वैद्युत प्रभाव का वर्णन करना, प्रकाश के तरंग सिद्धांत पर चर्चा करना, आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समीकरण को स्पष्ट करना, फोटॉन की ऊर्जा ज्ञात करना, प्रकाश की कणीय प्रकृति का वर्णन करना, द्रव्य की तरंग प्रकृति का वर्णन करना, हेजनबर्ग के सिद्धांत का उल्लेख करना, डेविसन तथा जर्मर के प्रयोग का वर्णन करना।